शक्ति का प्रतीक, गरिमा का एक रूप। बाघ भारत के वन्य जीवन का धड़कता हुआ दिल है, लेकिन वह दिल कमजोर पड़ रहा है। वनों की कटाई और मानवीय हस्तक्षेप इस राजा को कगानवर पर धकेल रहे हैं। जब हम बाघ को खो देते हैं तो हम सिर्फ एक जानवर को नहीं खोते हैं, हम अपने पूरे पारिस्थितिकी तंत्र का संतुलन, हवा और हमारा भविष्य। अभी भी देर नहीं हुई है। जंगल बचाओ, बाघ बचाओ, क्योंकि को बचाना खुद प्रकृति को बचाना है।